नमस्कार किसान भाइयों। आज हम प्रीत ट्रैक्टर का रिव्यू करेंगे जो कि न्यू लॉन्च हुआ 60 लाल कलर में। यह ट्रैक्टर 60 HP का है और इसकी आप लोग देख सकते हैं पाइप छतरी के साथ। ट्रैक्टर के आगे कंपनी द्वारा एक बम्पर दिया जाता है और इस ट्रैक्टर के अगले टायर हैं 750/16 की, जो कि आप अपनी मनपसंद टायर ले सकते हैं, बदलवा सकते हैं। और पिछले टायर इसके 16/9/28 के हैं। यह टायर बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं और आप बदलवा भी सकते हैं, कोई सी भी कंपनी का लगवा सकते हैं। इससे अलावा ड्राई एयर क्लीनर दिया जाता है ट्रैक्टर के अंदर सूखा, जो कि आप फिल्टर का निकाल कर साफ कर डाल सकते हैं, जो कि AC 550 और अर्जुनों के अंदर दिया जाता है यह फिल्टर। अब इसके पंप की बात करें तो इसका पंप इनलाइन फुल पंप है, जो कि 4 सिलेंडर है। यह ट्रैक्टर बहुत ही ज़बरदस्त पावर लगाता है और इसका पंप जल्दी नहीं जाता। और इस पर बात करें इसके डिजिटल मीटर की, यह ट्रैक्टर फर्स्ट ट्रैक्टर है जिसके अंदर डिजिटल मीटर मीटर आया है। अब तक किसी ट्रैक्टर में यह उपलब्ध नहीं है। और इसकी सीट को भी हम अपने हिसाब से लगा सकते हैं और स्टीयरिंग व्हील को भी अपने हिसाब से लगा सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं। और अब बात करें हम हाई लो मीडियम गियर की, जो कि कंपनी ने सीट के नीचे दिया हुआ है। आप इस ट्रैक्टर में 3 स्पीड है और यह गियर अलग से दिया गया है। और अब हम दिखा दें कि आपको यह ट्रैक्टर फाइबर छतरी के साथ कैसी लुक बनती है, आप देख सकते हैं फोटो में। धन्यवाद। सब्सक्राइब माई चैनल प्लीज।